पर अज सानू एफ वाले ऑब्जेक्ट दिखाएगी मैम ने मंगे है ना। चलो स्टार्ट करो। पहला वो थले गिर गया। चलो बोलो। हाँ पॉलीथीन कित्थे है तुहाडा? पॉलीथीन चक्को। पिंक कलर का पॉलीथीन है। जल्दी चक्को जल्दी। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ पाने ऑब्जेक्ट सारे ऑब्जेक्ट। ਉਹ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ बनाया फ्लावर। आ फड़ो ਇਹਦੇ ਚ ऑब्जेक्ट पाओ। आ लो। एक ही है। हेलो एवरीवन। बी दे थोड़ी सी दे भी नहीं है। एक ही है। हाँ एफ दे ऑब्जेक्ट। चलो एफ दे ऑब्जेक्ट चलो दिखाओ। ऑब्जेक्ट वेरी गुड वेरी गुड। दिखाओ तुसी किवें दा फ्रॉग। वेरी गुड। अच्छा दिखाओ एफ। नहीं ये 5 नंबर है। दिखाओ। वेरी गुड वेरी गुड। ये कौन सा फ्रूट है ईश्वर? वेरी गुड। एफ फेविकोल। अच्छा ये क्या है ईश्वर का? दिखाओ। देखो जी सीधा करके दिखा रही है ईश्वर। फैन कितना सुंदर है। कौन सा कलर है ये? नंदवीर अच्छा का लगता है। नंदवीर को अच्छा लगता है। ये कलर कौन सा है? ब्लू। ब्लू कलर का फैन है। चलो ये एफ फ्लावर। वेरी गुड। कौन से कलर का है? ऊपर रेड लगे नीचे ग्रीन लगे और वेरी गुड। ऊपर रेड नीचे ग्रीन। सबसे नीचे येलो लगा। येलो नहीं है नीचे बस ग्रीन ही होती है। ये एफ फिश। दिखाओ तो सही कहाँ चली गई। एफ फिश। फिश कहाँ रहती है ईश्वर? पानी में। पानी में। और कौन सा हमारा ऑब्जेक्ट? ये नया वाला ऑब्जेक्ट दिखाओ। कौन सा लेके आए हम नया वाला ऑब्जेक्ट लेके आए। ये इसको क्या बोलते हैं? फेदर। अच्छा बाय बोल दो एवरीवन। कम हियर। ईश्वर वो चली गई ठुमक ठुमक करती। चलो ओके बाय बाय एवरीवन। ये ईश्वर फेदर बोलते हैं इसको। ठीक है। ये कबूतरों का लेके आई हूँ मैं। जो पिजन होते हैं ना उनका लेके आई हूँ। फुल लड़ रहे थे ना। मुंह पे नहीं लगाना। चलो रख दो वहाँ पे। पॉलीथीन में डाल लो। कितने ऑब्जेक्ट हो गए ईश्वर के पास? बहुत सारे। आज मैम को सुनाओगे ना? मैम का नेम क्या है? बाय।